आपको मैंने सुबह लेज दिए थे, आपने लेज खाए थे सुबह नहीं खाए? बिल्कुल आप ठीक है नहीं, पर मेरी बात सुने ना, आप सुबह सुबह जो आपको लेज दिए थे 2 बजे। बेटा ये आपकी प्रश्न मुझे समझ नहीं आ रही। आपको सुबह जो मैंने 2 पैकेट लेज के दिए थे आपने खाए? बाबा बुला रहे, बाबा बुला रहे, सुने ना, बाबा बुला रहे हैं आपको।